Sorry ass DJ. हेलो जी, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज हम आ चुके हैं शॉप पर। यहाँ पे हम देखेंगे नए नए पार्ट्स और मेरे यहाँ से बर्तनों की, और मैं आपको लास्ट में बताऊँ कि मैंने कौन सा लिया। एक नया एग्जीबिशन में मादी आपको पहचान है। मेरे पास मेल है ऐसा पट्टे हैं मेरे पास 30-40 पेयर है। कहाँ पे मेरे घर में जेल में? ठीक है, ये ठीक है और कोई निकाल दो। नहीं ये ठीक है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं जिलहम बर्ड्स हैं, कबूतर हैं और बहुत से तरीके हैं शॉप पे। ये वाली फीमेल चाहिए, ये वाली नहीं, ये है ना, ये वाली दें, ये येलो वाली। ये एक नया एग्जीबिशन में मादी आपको पहचान है। मेरे पास मेल है ऐसा ये फीमेल लेके आई हूँ। ये रेड आई में फीमेल है। इसकी आँख आप देख सकते हैं कि रेड आई है, रेड आँख है इसकी। इसके साथ जो मेल है वो मेरे पास पहले से था लैटिनो में। और इसके अलावा जो मैं लेके आई हूँ वो ये है वाइट। ये भी रेड आई में, इसकी आँखें आप देख सकते हैं रेड है। और ये बाकी सारे ब्लैक आई में है।